एंड जैसा कि आप देख पा रहे हैं टावर होम थिएटर है इस तरीके से, और आज हम इसे रिपेयर करने वाले हैं। और ये इसमें प्रॉब्लम ये है, जब हम इसे लगाते हैं तो ये केवल भन्नाता है, मतलब केवल हमिंग की साउंड देता है, बाकी ये आवाज़ वगैरह कुछ भी नहीं निकालता है। ये इसका देखिए इधर बेस लगा हुआ है, और इधर देखिए आगे भी एक बूफर है, इससे आवाज़ भी आती है। और ये रहा हमारा ट्यूटर। तो देखिए इधर इस साइड पर वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह इसमें सारे हैं, देखिए इस तरीके से। ये रहा इसका वॉल्यूम, इधर रहा ट्रेबल, बेस, फिर इको का, फिर माइक वॉल्यूम, माइक के हैं जैक इधर। और हम इसके पीछे आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये एफएम एंटीना का है ये जैक, ऊपर वाला नीचे वाला लेफ़्ट राइट का है। और इधर देखिए ये राइट स्पीकर आउटपुट के लिए प्लस माइनस बना हुआ है। बाकी ये स्विच है, ये हमारा इनपुट एसी लाइन केबल है। तो पहले मैं इसे लगा के आपको दिखाता हूँ। तो अब मैं इसे करता हूँ कनेक्ट, और आप देखेंगे कि इस पर क्या हो रहा है। देखिए मैंने कनेक्ट किया, इस तरीके से पर लाइन आई, और इस डिस्प्ले पे आप देख पा रहे हैं कुछ भी रीडिंग नहीं आ रही है। और ये सिर्फ देखिए हमिंग इस तरीके से दे रहा है, हमिंग बढ़ रही है, घट रही है, हमिंग बंद हो जा रही है। ये इस तरीके से है। देखिए इस पर स्टैंड बाय भी हम हटा रहे हैं, तब भी ये कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है। और ये स्विच ऑन है। और आइए अब हम इसे पीछे से इसे ओपन करके इसे देखते हैं कि इसमें क्या दिक्कत आ रही है। तो आपको ये देखिए पीछे जो लगा हुआ है पैनल, इसे आपको खोलना है ये वाले सारे बोल्ट को, और आपको पहले सप्लाई को हटा देना है। तो पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, फिर मैं आपको इसे तरीके से हमने इसे कर लिया है ओपन, और मैंने कनेक्ट कर दिया सप्लाई। और इसमें देखिए यहाँ पे वायर भी कटा हुआ है, तो इसे हम सबसे पहले टेपिंग करेंगे। और देखिए ट्रांसफार्मर बिल्कुल ओरिजिनल है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। और ये हीट सिंक भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, पूरा साउंड ही अच्छी क्वालिटी का है ये। और देखिए इस तरीके से ये है। और अंदर इस साइड देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये रहा यहाँ पे स्पीकर लगा हुआ है इस तरीके से, जो कि बेस का है स्पीकर ये वाला। और ये देखिए इसमें इधर अब हम आगे देखेंगे इसमें डिस्प्ले आई कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे फाइनली अभी भी कोई भी डिस्प्ले यहाँ पे शो नहीं हो रही है। तो आइए अब हम इसे चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहली प्रॉब्लम तो हमें यहीं पर देखने को मिल गई है। ये है 7805 आईसी जो कि यहाँ पे लगी हुई है। और इसमें आप देख ही पा रहे हैं, इसके देखिए सारे के सारे ट्रैक जो हैं यहाँ पे टूट चुके हैं इस तरीके से। ये देखिए ये बिल्कुल सब के सब इस पर ये देखिए टूट गए हैं। तो इन्हें हम सबसे पहले अच्छी तरीके से सोल्डरिंग करेंगे, और उसके बाद हम पहले यहाँ पे देखिए हमिंग मार रहा है, यहाँ से वायर टूटे हुए हैं। तो हम यहाँ से देखिए वायर लगा के, जम्फर्ड वायर लगा करके इन्हें पहले कनेक्ट करते हैं, और उसके बाद हम आगे देखिए फाइनली इस तरीके से मैंने इसे कर दिया अच्छी तरीके से कनेक्ट पूरा। और अब इस पर देखिए सप्लाई भी आ रही है, देखिए इस तरीके से ऑक्स पर है ये अभी। और इसे मैं देखिए इनपुट चेंज करता हूँ, इसे मैं एफएम मोड पर डालता हूँ, देखिए यूएसबी पर है एफएम मोड पर। और अब हम देखिए ये मैंने वॉल्यूम वाला पूरा पैनल इसे ओपन करके रखा है इस तरीके से। ये देखिए यहाँ तरीके से अब हम वॉल्यूम को भी पूरा बढ़ा देते हैं, घटा देते हैं, तब भी इस पर इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। और देखिए यहाँ पे देखिए वॉल्यूम यहाँ से मैं पूरा फुल कर रहा हूँ, ये देखिए 16 है पूरा। ये देखिए बिल्कुल भी ये वर्क नहीं कर रहा है, यहाँ से देखिए ना ही इंडिकेटर चला, वॉल्यूम फुल है। तो देखिए अब हम वॉल्यूम थोड़ा सा कम कर देते हैं। और यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, तो आप देख पा रहे हैं इस तरीके से जैक लगा हुआ है, और इस पर देखिए एक साइड लिखा हुआ है। देखिए मैं आपको बता दूं, जब आप इधर से देखेंगे तो इधर देखिए आपका एक 9 वोल्ट लिखा है, एक LIN लिखा है। 9 वोल्ट का मतलब हुआ ये आपका जो ये ब्लैक वाला वायर है ये आपका 9 वोल्ट है इस पर, और ये जो इधर वाइट वाला है ये आपका लाइन है। तो आपको इन दोनों को आपस में कर देना है शॉर्ट। तो कहाँ से करना है, तो वो एक डायोड के बाद से करना है आपको। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इस तरीके से, यहाँ पे ये देखिए यहाँ से ये देखिए 9 वोल्ट आया यहाँ पे, और डायोड से होके इधर गया। और यहाँ से देखिए यहाँ पे 2 कैपेसिटर लगे, तो आपको एक यहाँ से वायर कनेक्ट करना। और देखिए ये इधर रहा हमारा लाइन का, जो कि यहाँ पे देखिए डॉट बना हुआ है। तो आपको यहाँ पर से और एक यहाँ पे एक जम्फर्ड वायर कनेक्ट करना है। तो आप अब यहाँ पे देख पा रहे हैं इस तरीके से मैंने एक जम्फर्ड वायर लगा करके इसे कर दिया है कनेक्ट, देखिए इस तरीके से। और ये अब ऑन हो चुका है। तो मैं अब इसे रखता हूँ, देखिए इंडिकेटर ऑन हो चुका है इस तरीके से, ये देखिए। और अब हम देखिए इसकी वॉल्यूम बढ़ाते हैं, ये देखिए इस
तरीके से ये काम करना स्टार्ट कर दिया है और बस ये बिल्कुल ओके है। और बाकी का यहाँ पे जो टेपिंग वगैरह है ये मैं पूरा सा कंप्लीट कर दूँगा और इसे पूरा टाइट कर लूँगा। और एक बार मैं इसे प्ले करके भी आपको सुनाता हूँ। देखिए फाइनली हो चुका है कंप्लीट, बस पीछे का बॉक्स करना है टाइट। और देखिए इस तरीके से, और ये देखिए बिल्कुल ओके चालू है। मैं थोड़ा सा आवाज़ बढ़ा के दिखाता हूँ आपको। देखिए इस तरीके से वर्क कर रहा है और बहुत ही गजब का काम कर रहा है ये देखिए। तो उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरीके से आप भी रिपेयर कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल पर पहली बार है चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। थैंक यू।